एम एस सी जेंडर स्टडीज और डिग्रियाँ भी लाहौर की मुबीन सलीम को माकूल उजरत के साथ एक नौकरी भी नहीं दिलवा सकी जिस स्कूल में हफ्ते के छह दिन रोजाना सात घंटे खदम के अवश्य बारह हजार रुपए की नौकरी मिली मगर वहाँ भी देर से स्कूल पहुँचने या छुट्टी करने पर तनख्वाह में कटौती का सामना रहा इतना पढ़ने के बावजूद मैंने स्टिचिंग भी सीखी यहाँ पे अब मैं जिनको भी कहती हूँ की आप अपने बच्चों को पढ़ाओ तो मुझे देख के ये कहते हैं की आपने पढ़ लिख के क्या किया जो आपने किया आप किस पोस्ट पे बैठे हो यूनाइटेड नेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम के ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तान में 70 फीसद नौजवान पढ़े लिखे हैं जिनमें से सिर्फ उनतालीस फीसद बरसरे रोजगार हैं दो फीसद को रोजगार की तलाश है जबकि सतावन फ़ीसद को मुलाजमत की तलाश ही नहीं पेशावर से बेहतर रोजगार की तलाश में लाहौर आने वाले शाजी रहमान एक ऐसे ही ग्रेजुएट हैं जो मुलाजमत पर मजदूरी को तरजीह देने लगे हैं सरकारी भर्तीयों के निजाम से तंग आकर उन्होंने नौकरी की तलाश ही छोड़ दी है स्कूल का के से ले कर टेंथ तक मैं टापर रहा वाले जो था वो कमाने वाला था बाकी सारे काने वाले थे तो इतनी तंग दस्ती में महदूद वसायल में उसने फिर भी जो है ना मुझे पढ़ाया लिखाया मुझे कुछ बनाना चाहता था वो मगर उसका ख्वाब अभी तक पूरा नहीं हो सका सरकार की जो है ना राइट है कि वो जो है ना हमें नौकरी दे फांानस और एम एस सी एक्टोरियल साइंस में डबल एम ए करने वाली सादिया ज़ैन की तालीमी अहलीय का ज़्यादा होना नौकरी हासिल करने की राह में एक रुकावट बन गया है वो बज़ जगहों पर सन्फी इम्तियाज़ की शिकायत भी करती हैं पी एच डी रहती है ठीक है अगर मुझे एम फिल पर ही या एम एस पे ही ये कह जाए ओवर क्वालिफ़ाइड है फिर मैं आगे क्या करूँगी बताएँ ठीक है तो उसके बाद है कि सोच भी आती है और फिर लगता है कि ये क्या है ये सिर्फ एक पेपर थे जो मैंने इतने साल स्ट्रगल की वो क्या थी माहरीन मुशात के मुताबिक पाकिस्तान में सबसे ज्यादा सर्विस सेक्टर में हुई है जिसमें रोजगार की शराह भी इतमान बख्श है लेकिन दीगर शोबों में ग्रेजुएट्स की तादाद और मुलाजमत के मौक़ों में खासा फ़र्क है बाद माह की नज़र में बेहतर रोजगार ना मिलने की बुनियादी वजह यकसा ताली निज़ाम की गैर मौजूदगी है वो सिर्फ़ हमारे वो एलीट स्कूल्स वो तो दे देते हैं लो पेड टीचर्स सिलेबस जो है वो प्रमेटिव है रिलीजस एजुकेशन पे ज़्यादा ज़ोर है हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पे ज़्यादा ज़ोर है मगर साइंस पे स्किल्स पे जो जॉब्स देती हैं उन पे ज़ोर कम है फिर भी ये पढ़ तो जाते हैं मगर जो मार्केट इनको उस लेवल एक्सेप्ट ही नहीं कर सक रही इसीलिए फिर वो ए, लेस में जाते हैं। लेबर फोर्स सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में दुनिया का नौवां बड़ा मजदूर तबका है जिसकी तादाद में हर साल इजाफा हो रहा है हकुमत की जानब से कामयाब जवान प्रोग्राम के नाम से कर्जा स्कीम मुतारफ कराई गई है जिसके तहत उनतीस सौ नौजवानों में एक अरब से जायद के कर्जे तकसीम हो चुके हैं जबकि मजीद पचहत्तर सौ दरख्वास्तें मंजूर की जा चुकी हैं माह्रन के मुताबिक ये स्कीम चंद लोगों के लिए तो फ़ायदा मंद हो सकती है लेकिन बड़ी सतह पर बेरोज़गारी का हल नहीं है